ये आपने निकाल देना है सारा झाग, बहुत ज़रूरी है। ये जैसे उबल जाती है ना दाल मेरी, तो एकदम मुझे गलाना नहीं है, बिल्कुल खुरखुरा सा रखना है। तो जैसे हो जाती है तो मैं इसका पानी ना दाल का छान लूँगी, दाल अलग कर दूँगी और पानी अलग। तो आपको दिखाते हैं हम क्या करने वाले हैं, चलें। जी फ्रेंड्स, मैं बना रही हूँ मोंथनी दाल की मोंथनी बना रही हूँ, बिकॉज़ मेरी तबीयत ठीक नहीं है और मुझे तो मोंथनी चाहिए ताकि मैं थोड़ी सी फ्रेश हो जाऊँ। तो कुछ चीज़ें मेरे पास है और कुछ नहीं है, तो चलिए हम स्टार्ट कर रहे हैं। तो मैंने कहा थोड़ा सा फ्रेशनेस आ जाए, मैं बहुत डाउन हो रही थी, मोंथनी पीने से मुझे थोड़ा सा रिफ़्रेशिंग लगता है। तो ये मैंने 4 टेबलस्पून के करीब हाफ़ कप ऑयल डाल दिया है। कुछ चीज़ें मेरे पास हैं, कुछ नहीं है, तो मैं जुगाड़ू काम करूँगी आज। चलिए हम स्टार्ट कर रहे हैं। सबसे पहले मैं इसमें ऐड कर रही हूँ लहसुन। ये 3 से 4 जवे लहसुन के मैंने फ्राई कर लिए हैं, कर रही हूँ मैं ये भी ऐड करूँगी इसमें 3 से 4 लाल मिर्चें, एक मेथी दाना, एक चुटकी है, ज़ीरा है, हाफ़ टी स्पून राई है और ये हींग है, छोटा सा पीस, ये देखिए बिल्कुल छोटा सा है। चलिए हम इसको ऐड कर रहे हैं सबको एक साथ। हींग भी मैंने ऐड कर दिया है। हींग मैं थोड़ा सा डालती हूँ, ज़्यादा नहीं डालती हूँ, लेकिन फ्लेवर ना बहुत अजीब हो जाता है। तो ताकि नीचे ना चलिए, ये काला नहीं करना है ये, फिर उसको टमाटर नरम हो जाते फिर मैं मसाले ऐड कर दूँगी। चलिए फ्रेंड्स, इसमें आपने कड़ी पत्ता भी डालना होता है। तो जैसे मैंने कहा कि मेरे पास कुछ चीज़ें हैं, कुछ नहीं है, लेकिन आप ज़रूर डालिएगा। ऑलरेडी चैनल पे है, आप उसको भी देख सकते हैं। तो देखिए अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हल्दी, हाँ थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं। इसके साथ मैं ऐड कर रही हूँ लाल मिर्च, हाफ़ टी स्पून। मसाले आप अपने अंदाजे से डाल दें। धनिया, उसमें धनिया भुना था मैंने, इसमें मैं ऐसे डाल रही हूँ क्योंकि ये इसमें ही भून जाएगा। साथ में ऐड कर रही हूँ नमक, ये 1 टीस्पून थोड़ा कम है, मैं ऐड कर दूँ बाद में। तो अभी मैं इसको भून रही हूँ। हरी मिर्च सब जाएगा, तो हरी मिर्च मैं अभी ऐड कर देती हूँ। दो हरी मिर्च, थोड़ा सा और ऐड कर देती हूँ। जैसे कि थोड़ा सा स्पाइसी भी चाहिए, ताकि मेरा जो अंदर का जो ठंड है ना, अंदर पकड़ी हुई है सर्दी, ये बिन मौसम की जो सर्दी आती है ना, ये बहुत गंदी होती है, तो उसको मुझे देखना है। तो चलिए ये हो गया है मेरा। कड़ी पत्ता आप ज़रूर डालिएगा। चलिए मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। देखिए मैंने जो दाल बॉईल किया था, ये उसका पानी मैंने छान लिया था, और जो दाल है वो दाल है देखिए, और ये पानी है, इसका मैंने छान लिया था पानी, और इसको मैं ऐड करने लगी हूँ। पल्प है, ये ऐड कर रही हूँ। आमचूर है, मैं थोड़ा सा एक्स्ट्रा डाल रही हूँ, थोड़ा अच्छा खट्टा बनता है। और इसमें हल्की सी चीनी ऐड करूँगी, थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए। 2 टेबलस्पून के करीब था। चूल्हा मैंने फास्ट कर दिया है। चलिए इसको छोड़ देते हैं पकने के लिए, जब तक हम दाल का करते हैं, बिकॉज़ दाल में भी मुझे दाल को भी बनाना है ना। चलिए ये फ्रेंड्स, तो ये देखिए ये हो रहा है, लेकिन मैंने देखिए इसमें हाफ़ टी स्पून और लाल मिर्च डाली, पहले 1 टीस्पून के करीब डाली थी, और अब मैंने लाल मिर्च थोड़ी सी ऐड और की, और इसके साथ मैं ऐड कर रही हूँ सिरका, थोड़ा अच्छा सा बनेगा ना। तो आप देख सकते हैं इसका कलर कितना अच्छा, बिल्कुल वैसे ही कलर जैसे मुझे चाहिए था। ये मज़ीद पक रहा है ना, ये मज़ीद 10 से 15 मिनट पकेगा, तो बस इसको आपने देखते रहना है।
और इसी तरह से आपने इसको ढक देना वापस से। बड़ा मज़े का बनता है दाल। इसके साथ मैं ऐड कर रही हूँ जीरा, हाफ टी स्पून, थोड़ा सा चाहिए बस, सब भून लें। वो लाल मिर्च, आज मैं बहुत कि इसमें कड़ी पत्ता भी डलता है, कड़ी पत्ता है नहीं मेरे पास, वो मैं ऐड कर रही हूँ। जी फ्रेंड्स, तो अभी हम इसमें ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। बिल्कुल थोड़ा डालना है प्लीज़, जस्ट फॉर द फ्लेवर। इसमें आप लहसुन चॉप करके भी डाल सकते हैं। 7 की 8 हरी मिर्चें हैं, आपने उसको चॉप करनी है और उसके साथ हरी मिर्ची भी चॉप करनी है। टमाटर मैंने 2 लिए हैं, इसको मैंने चॉप किया है। कितना कलरफुल लग रहा है ना ये। टमाटर आपने एकदम नरम नहीं करने, कोई मसला नहीं, आप इसको ऐसे रहने दें। अभी हम इसमें ऐड कर रहे हैं दाल। दाल मेरी 1 गिलास से थोड़ा सा ऊपर था, ठीक है, इसलिए मैंने 8 गिलास पानी डाला था बॉईल करते समय। और जब वो बॉईल हो गया था, हाफ मतलब थोड़ा कुरकुरा रहा था, तो 6 गिलास पानी बच गए थे ना, तो ये 6 गिलास पानी मैंने इसमें ऐड किए थे। तो ये देखिए आप, इसके अंदर अब मैं सिर्फ ऐड करूँगी धनिया, हरा धनिया। और थोड़ी सी कुटी हुई काली मिर्च। तो यहाँ मैं ऐड करूँगी थोड़ी सी कुटी हुई काली मिर्च, नमक, नमक हस्बे ज़रूरत। तो चलिए जी, इसको बस मुझे थोड़ा 3 से 4 मिनट इसको बंद करना है। तो ये देखिए इतना मज़ेदार इसकी खुशबू हो जाएगी ना। दैट्स इट। चलें जी फ्रेंड्स, तो ये देखिए 3 मिनट हुए थे और ये बिल्कुल रेडी हो गया है ना, आप देख सकते हैं बिल्कुल ज़बरदस्त रेडी हो गया है। नीचे लग रहा है, आप नीचे तवा रख सकते हैं, बट रेडी हो गया है। और ये मैंने हरी मिर्चें ऐड की हैं और मेरा मानतनी का जो दाल है वो बिल्कुल रेडी है। ये देखिए कितना ज़बरदस्त है। चलिए तो दिस इज डन। देखें ये तैयार हो रहा है, हो गया है बल्कि, बस मैं चूल्हा बंद कर रही हूँ। मैंने हरा मसाला डाल दिया, हरा धनिया, और अभी मैं इसको बंद कर रही हूँ। चूल्हे को भी ऑफ करूँगी बिकॉज ये मेरा बिल्कुल रेडी है। फ्रेंड्स, तो मेरा मोनथनी देखें रेडी हो गया है। ये मैंने नींबू का अचार ले लिया है, इसको थोड़ा ज़बान पे रखते हैं तो शायद ज़बान साफ़ हो जाती है ना बीमारी के बाद। तो बस मेरा बिल्कुल टेस्ट नहीं आ रहा है, पता नहीं क्या है मसला है। तो ये बुखार की वजह से मे भी ना। तो ये अचार है, ये दाल जो मैंने बनाई थी अलग से, ये वो है। बॉयल्ड राइस मैंने ले ली है, ये भी मेरे चैनल पे है। और ये मोनथनी है। तो मोनथनी की मैं आपको दिखा देती हूँ कि कितना सॉफ्ट इसका, देखिए बिल्कुल ऐसा बनाया हुआ है। ये बिल्कुल पानी है, लेकिन मैं थोड़ा गाढ़ा रखा है ना, ताकि ये बहुत गर्म है। तो ये इस तरह से पिया जाएगा, इसमें पोर करके ना चावलों में, और इस तरह से खाते हैं। तो आप लोग ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा, बताइएगा कैसा बना है। आप लोग भी ट्राई करें और मेरे चैनल को प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और फॉलो करें मेरे चैनल को।